हाँ सत श्रीकाल जी, किवें रहा जी पेपर तुहाडा? सारे ने कमेंट कर देने तुहाडी कैटेगरी किहड़ी हैगी आ, तुहाडे तुसीं आपदा एनालाइज कर ही लिया, तुहाडे नंबर किन्ने आउणगे, तुसीं आप ही समझदार हो। कमेंट करो, नाल डिस्कस करांगे भी किन्ने क विद्यार्थियों दे नंबर आ रहे आ। ईजी रहा कि टफ रहा? कोई आई टी वाले कल बच्चों की भी गल हो रही सी, कह रहे सी भी ईजी सी पेपर, वधिया होया। ते जिहड़े हुण जनरल क्लर्क वाला पेपर दे के आ रहे बच्चे, वो थोड़ा म्यूस आ भी टफ सीगा, थोड़ा गुंझलदार सीगा। वो तुसीं आपदा दसना हैगा, जिहदी तैयारी हैगी वधिया उहदे वास्ते पेपर सौखा आ, जिहदी तैयारी घट आ ते उहदे वास्ते औखा आ। कोई नवीं गल नहीं हैगी, बच्चे इदां ही गल करते हुंदे आ। कोई बंदा आपदे आप नूं दोषी नहीं समझदा भी मैं तैयारी नहीं कीती, मैनूं औखा लगा, ते जां जिहड़े तैयार हुंदे आ उन्हां नूं सब कुछ ईजी हुंदा आ। सरकार दे नलैकियां करके बच्चों को बहुत परेशान होना पिया बसां बसां करके। ते रहण दा प्रबंध हुण सारे गुरुद्वारे फुੱਲ सीगे, बसां सारियां फुੱਲ सीगियां, जाण लगे फुੱਲ ते आउण लगे फिर बच्चे। साडे भी हाले तक बच्चे अद्धे उत्थे ही आ, अज हुण सुबह उन्होंने बस मिलेगी तो फिर पहुँचणगे, ते जिहड़े आपदी गड्डियां ते गए सी बच्चे वापस आ गए आ। ते इह सरकार दे नलैकियां हैगियां भी जदों ऑफलाइन पेपर हो रहा सी ते लोकल तुहाडी आपदी डिस्ट्रिक्ट दे विच भी पेपर वो हो सकदा सीगा। खैर वो गल छड्डदे, हुण सारा कुछ हो ही गया, तुसीं सही सलामत घरे पहुँच चुके होवोगे, ये उम्मीद हैगी आ। ते अगे तैयारी स्टार्ट कर दो। गौरमेंट ने 40% नंबर, 40 का मतलब 120 दे विचों तुहाडे 40% 48 नंबर बनते आ। 48 नंबर तुसीं आपदा एनालाइज कर लेना, जे तुहाडे 48 नंबर तो वध बनते पे आ ते तुसीं आपदी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। जिन्हों लगता आ भी घटणगे 40 तो वो बस हुण भुल जाण, नैक्सट अगलियां पोस्टां वास्ते तैयारी करन, सरकार दी नवीं पोस्टां दी वेट करन, ठीक है। तो सही चंगी सरकार नूं वोट पाउण भी तुहाडा वो जो हाल इस सरकार ने कीता आ वो अगली सरकार ना करन। सोच समझ के वोटां पाउणीਆਂ, झूठे लारिਆਂ दे विच नहीं आउणा, ठीक है। तो जिहड़े हुण एनालाइज कर चुके आ नंबर उन्हां दे बनदे पए आ 48 नंबर। किसी भी कोई भी कैटागरी हैगी आ, कोई भी तुसीं पोस्ट फिल कीती हुई आ, तुहाडे 48 नंबर बनते, 40% 48 नंबर तुहाडे बनते आ, तुसीं आपदी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि बहुत बच्चे इस तरह के हैगे जिहड़े रिटन 'ਚ चंगे नंबर लै जाणगे पर टाइपिंग की तैयारी नहीं हैगी। जिहड़ा टाइपिंग अपना हैगा क्वालीफाई नेचर आ, वो सिर्फ तुसीं क्वालीफाई करना आ 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब के नाल। डेली तुसीं 4 घंटे भी लाउने तां भी तुहाडी वो तैयारी हो जानी आ। डेली 8-8 घंटे लाओ, कंपीटीशन बहुत हैगा, पेपर जल्दी गौरमेंट लै सकदी आ। टाइम सरकार को घट हैगा, रिजल्ट बहुत जल्दी आ जाना, बड़ा लंबा चौड़ा काम नहीं होना। ये निबेड़ देना गौरमेंट ने इस महीने के ही, जिस करके टाइम घट हैगा, उसका तैयारी खिच्ची रखो। आप जिहड़े जो भी घरेलू काम करते पे आ उहदे नाल ही जॉब प्राइवेट करते पे बच्चे, वो नाल करते पे रातां नूं जागो, दिन दा जगना पैना, औखा तो होना पैना, ईजी नहीं है कुछ भी, मेहनत करनी पैनी है। जे कहने आप मेहनत नहीं करना चाहते, टाइम नहीं देना चाहते, जॉब इदां मिल जाएगी, इदां नहीं हो सकता, ठीक है। आपकी मेहनत करते रहो तो पॉजिटिव रहो। जे तुसीं पॉजिटिव हो, तुसीं मेहनत करते पे हो, पर तुसीं नैगेटिव हो, तुसीं आपदे बारे नैगेटिव सोचते पे हो, मैनूं नौकरी नहीं मिलनी, जां सरकार गलत कर जू, धोखा कर जू, पैसा चल जू, बहुत दुनिया कन्फ्यूज होई पई आ भी पैसा चलेगा भी। तुसीं जे हुण 2700 पोस्टां हैगियां टोटल, वैसे 3000 हुण पोस्टां हो गईयां, उहदे विच्चों जे तुसीं मंन के चलो जे 1000 बंदा सिफारशी लग भी जांदा, पैसे वाला लग जांदा, सरकार दे बंदे आपदे लग जांदे 1000, पर 2000 बंदा मेहनती भी लगेगा। उस चीज़ चो दिमाग में बिल्कुल कट दो भी पैसा चलेगा या कुछ गलत होएगा। तुसीं आपदी एक पोस्ट पर फोकस करना, तुहानूं एक पोस्ट चाहिए, जिन्नी मर्जी पोस्टां होण, भावें 3000 पोस्ट हैगी, तुहानूं सिर्फ एक चाहिए, वो तुहाडी एक, तुहानूं आपदी ईमानदारी नाल आपदी मेहनत नाल तुहानूं वो मिल जानी है। सिर्फ पॉजिटिव रहना, आपदा जो तुहाडा दिल कह रहा होना उही आ। जे तुहाडा दिल कह रहा तुसीं पास नहीं होगे, फेल होगे, कबला हो जाऊगा, सरकार कुछ कर दो गलत, तो उदा भी होएगा। तो जे तुसीं पॉजिटिव हो, तुसीं पॉजिटिव सोचते पे आ, तुहानूं लगदा कि तुहानूं जॉब मिलनी चाहिए, तुसीं हकदार हो उस पोस्ट दे, तुसीं मेहनत प्रॉपर कीती आ, परमात्मा ते विश्वास हैगा तो तुहानूं पोस्ट मिलनी आ। नंबर तुहाडे 48 हैगे आ, कैटेगरी जो मर्जी होवे, आपदी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर दो, पेपर बहुत जल्दी गौरमेंट लएगी, ठीक है। पिछली जी पोस्टां सीगियां जां हुण लीगल क्लर्क दी निकलियां हैगियां, बच्चे जिहड़े बहुत एक्सपर्ट सीगे उन्होंने टाइपिंग नूं बिल्कुल लाइटली लै लिया। जी 30 की स्पीड पाउणा कोई वड्डी गल नहीं हैगी, डेली 8-8 घंटे लाओ, 4 दो, पंजाबी नूं 4 दो, इंग्लिश नूं ते तुहाडी 15 दिन तुहाडी तैयारी हो जानी है, ठीक है। मेहनत करनी पैनी है, औखा टाइपिंग ईजी नहीं हैगा, थोड़ा लगता ईजी हैगा पर ईजी नहीं हैगा स्पीड पाउणा। सिख लैना तो सब वक्री गल हैगी आ, सिख बच्चे जल्दी लैंदे आ, 15 दिन बंदा सिख जाता, तो वो तो जो डबल जिहड़े बच्चा साडे कोल 1 घंटा डेली लाउंदा तां भी असीं 15 दिन विच टाइपिंग सिखा दिंदे आ। पर जिहड़ा हुण टाइम थोड़ा हैगा, इस करके तुहानूं 8-8 घंटे ला के उहनूं जल्दी जल्दी सीखना पऊगा, कवर करना पऊगा। जो भी तुहाडे कोल कुछ भी हैगा, भावें वो नैट तो ऑनलाइन करते पे, खिलारे.com हैगा, पंजाब पोर्टल, पंजाबी टाइपिंग पोर्टल हैगा, उत्थों कर सकते हो। ऑफलाइन साडे कोल सॉफ्टवेयर हैगा, तुसीं वो भी लै सकते हो। गूगल सर्च कोल तुहानूं सॉफ्टवेयर मिल जाणे, इंग्लिश वाले तो फ्री च मिल जाते, पंजाबी वाला बाय करना पऊगा, वो सॉफ्टवेयर तुहानूं मिल जाएगा।
ਤੇ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਖਿੱਚੋ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਪੀਡ ਤੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਵੀ ਜੇ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੇ ਉਹ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰਨ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਉਸ ਟੌਪਿਕ 'ਤੇ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਚੁੱਕਾ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰੋ, ਵਧੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਾਲ ਹੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕਰੇਗੀ ਟਾਈਪਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ। ਪੇਪਰ ਆਫਲਾਈਨ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਫਰੰਟ ਤੇ ਹੋਣਾ ਪੈਰਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਵਾਧੇ ਗੱਲਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਡ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੋ। ਉਹਦੀ ਸਪੀਡ ਤੁਹਾਡੀ 40 ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋਏਗਾ ਤੁਸੀਂ, ਤਾਂ 30 ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਪਰ ਨਾਲ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੀਡ ਪੂਰੀ 30 ਪੂਰੀ ਬਣਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਟਾਈਪਿੰਗ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਵੱਖਰੀ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਆਪਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਆਏ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ।